सो हेलो एवरीवन, वेलकम टू अनदर व्लॉग ऑफ बाइकिंग पृथ्वी। और मेरा नाम है आकाश एंड राइट नाउ आई एम इन दसम फॉल। तो मेरा बहुत दिन से प्लान था कि झारखंड में जो बेस्ट प्लेसेस है वो विज़िट करने का, लेकिन प्लान नहीं बन रहा था। प्लान था जनवरी में पूरा झारखंड राइड करने का, लेकिन मैंने अपना प्लान चेंज कर दिया क्योंकि झारखंड है, झारखंड तो हम कभी भी राइड कर सकते हैं, लेकिन अगर अदर प्लेसेस है, अदर स्टेट है, उसका अगर प्लान बन रहा है तो फिर वो ज़्यादा बेटर है ना। झारखंड तो हम कभी भी कर सकते हैं, जब मन किया सो के उठे चल गए कहीं भी, तो ये चीज़ है। तो अभी फ़िलहाल कहीं पे हैं बीच में, तो अभी हम पानी पियेंगे, थक गए हैं तो पानी पीना है, फिर नीचे एंड देन ऊपर बोले तो उस टीले पर। तो वो टीला है, उसका एक और रास्ता है, ये खूटी वाले रोड पे अगर आप सीधा स्ट्रेट बढ़ जाओगे दसम फॉल के लिए, अगर आप लेफ़्ट नहीं मुड़ोगे तो करीब 5-6 किलोमीटर आगे जाके फिर एक टर्न आता है लेफ़्ट, वहाँ पे एक गेट है, गेट से फिर आप करीब 5-6 किलोमीटर जाओगे जंगल होते हुए। बहुत ही अच्छा रास्ता है, तो वो आपका टीला आएगा, तो वो मैं करूँगा अभी यहाँ से निकलने के बाद। और एक और चीज़ यार, मैंने 50 लोगों से पूछा कि रांची में कोई अच्छा जगह बताओ कि जहाँ पे जाया जा सके, या जहाँ पर आप जाओ और आपका पेट्रोल वेस्ट ना हो, समझ गए ना। किसी ने नहीं बताया कि भाई कहाँ पे है, क्या है। एंड इनफैक्ट वहाँ पे कुछ शूटिंग वूटिंग भी हुआ है, तो मैंने लोगों से पूछा जिन लोगों ने शूटिंग किया था कि भाई कहाँ का है, सीन है। कोई नहीं बताने वाला बॉस, कोई नहीं बताएगा। मैं बताता हूँ कि भाई दसम फॉल का सीन है, मैं दिखाऊँगा अभी। उसके बाद फिर दसम फॉल के बाद होराब जंगल करने का प्लान है, होराब जंगल होते हुए फिर बहेया गाँव से फिर वापस अगर टाइम बचा तो फिर कहीं और करेंगे। झीरी लेक है एक, तो अदर साइड ऑफ द दसम फॉल। मैं उस साइड पे था अभी, और अभी इस साइड पे हूँ, और ये रहा दसम फॉल मेरे पीछे। 144 फीट का ऊपर से, मतलब इसका हाइट है जहाँ से ये जलप्रपात की जो का बन रहा है। और वहाँ से उस साइड से भी आ सकते हो ऊपर, लेकिन मैं बाई रोड आया अराउंड 8-10 किलोमीटर राइड करके। और बाइक पार्किंग इस साइड भी है और उस साइड भी है, और खाने पीने का जो भी है दोनों साइड अरेंजमेंट है, शॉप्स दोनों साइड है, पार्किंग दोनों साइड है। लेकिन क्या था कि मुझे चलने का मन नहीं था, वहाँ से फिर चलना पड़ता, फिर यहाँ से इस साइड आना पड़ता, तो ये चीज़ें था। और बूट्स है, फिर राइडिंग गियर से काफ़ी भारी हो जा रहा है, तो राइड करने में थोड़ा सा अनकम्फर्टेबल हो रहा था। वॉकिंग करने में थोड़ा सा, या ट्रैकिंग करने में थोड़ा सा प्रॉब्लम हो रहा था, तो ये चीज़ें हैं। और वैसे कुछ खास नहीं है, आ सकते हो पिकनिक मनाने के लिए। और जो उस साइड का जो टीला दिख रहा है या क्लिफ दिख रहा है, तो वो उस साइड आप आ सकते हो। थोड़ा सा आगे जाके दसम फॉल के लिए जो एंट्रेंस है, वहाँ से नहीं मुड़ के स्ट्रेट जाके जंगल होते हुए उस पार्ट पे आप आ सकते हो। तो उस साइड से बहुत अच्छा व्यू आता है दसम फॉल का, तो वो चीज़ें हैं। चलो